हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपको टूल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट के कुछ और क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि आपके एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में यूज़फुल होंगे। स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर 1, अ सिंगल पॉइंट टूल हैज़, ऑप्शंस है रेक एंगल, कटिंग एंगल, लिप एंगल, ऑल ऑफ दीज। ऑप्शन डी इज राइट, all of these. That's mean rake angle, cutting angle, lip angle, different angles are the part of a single point cutting tool. When the tool moves parallel to the lathe axis, the movement is termed as, option A cross feed, angular feed, longitudinal feed, any one of these. Option C is right, longitudinal feed, जो कि उसी एक्सेस के पैरेलल होगी। क्वेश्चन नंबर 3, द ग्रेड ऑफ ग्राइंडिंग व्हील डिपेंड्स अपॉन, ऑप्शंस है हार्डनेस ऑफ द मटेरियल बीइंग ग्राउंड, स्पीड ऑफ व्हील एंड वर्क, कंडीशन ऑफ ग्राइंडिंग मशीन, ऑप्शन डी ऑल ऑफ दीज। तो ग्रेड ऑफ ग्राइंडिंग व्हील की अगर हम बात करते हैं तो ए बी सी तीनों आंसर सही हैं, यानी कि ऑल ऑफ दीज इज राइट आंसर। हार्डनेस ऑफ मटेरियल पर डिपेंड करेगी, जो व्हील होगी उसकी स्पीड पे, उसकी वर्किंग कंडीशन पे, और ग्राइंडिंग किस कंडीशन पर हो रही है उस समय पर। इन इलेक्ट्रो डिस्चार्ज मशीनिंग टूल इज मेड ऑफ, ऑप्शन है ब्रास, कॉपर, कॉपर टंगस्टन अलॉय, ऑल ऑफ दीज। तो इलेक्ट्रो डिस्चार्ज मशीनिंग में तीनों ही तरह के टूल का यूज होता है, यानी कि ब्रास, कॉपर, कॉपर टंगस्टन अलॉय। ऑप्शन डी इज राइट आंसर। Tool life is generally better when, options हैं grain size of the metal is large, grain size of the metal is small, hard constituents are present in the microstructure of the tool material. Option D is none of these. Option A is right, grain size of the metal is large. देखिए अगर grain size जो होंगे मेटल के वो लार्ज होंगे तो टूल जो है ईजिली रिमूव कर लेगा मेटल को फ्रॉम द वर्क पीस, और जो टूल की जो लाइफ है वो मेंटेन रहेगी, टूल जल्दी खराब नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 6, द कटिंग एंगल ऑफ अ फ्लैट ड्रिल वेरीज फ्रॉम, ऑप्शंस हैं 3 to 8 डिग्री। आपको पहले भी वीडियो में मैंने जहाँ पर ये फ्लैट ड्रिल की बात आई थी वहाँ क्लियरेंस और रिलीफ एंगल की बात की गई थी, तो फ्लैट ड्रिल का था 3 to 8 डिग्री। बट यहाँ पे क्या है, कटिंग एंगल की बात पूछी गई है, तो उसके लिए क्या दिया ऑप्शन देखिए, 3 to 8 डिग्री, 20 to 30, 60 to 90, 90 to 120 डिग्री। ऑप्शन डी इज राइट, 90 to 120। और रिलीफ एंगल एंड रिलीफ एंगल की और क्लियरेंस एंगल की हमने बात की थी, तो वो क्या था 3 to 8 डिग्री। तो ऑप्शन सेम है बट क्वेश्चंस डिफरेंट है, याद रखिएगा। Discontinuous chips are formed during machining of brittle metals, ductile metals, hard metals, soft metals. Option A is right, brittle metals. क्योंकि जो भंगुर होंगे यानी कि ब्रिटल होंगे मेटल्स, उनकी चिप जो है वो कॉन्टिन्यूस चिप कभी भी फाउंड नहीं होती, नहीं मिलती है। As the cutting speed increases, the tool cutting forces remain constant, increases, decreases, first increases then decreases. Option C is decreases. As the speed increases, force is decreases. Soft materials cannot be economically ground due to, options है high temperature involved, frequent wheel clogging, rapid wheel wear, low workpiece stiffness. तो option B is right, frequent wheel clogging. Soft materials cannot be economically grounded due to frequent wheel clogging. ऑप्शन से देखिए, इस क्वेश्चन में देखिए, इन विच ऑफ द फॉलोइंग मशीन द वर्क इज यूजुअली रोटेटेड while the drill is fed into work. ऑप्शंस हैं सेंसिटिव ड्रिलिंग मशीनिंग, रेडियल ड्रिलिंग मशीनिंग, गैंग ड्रिलिंग मशीनिंग, डीप होल ड्रिलिंग मशीनिंग। ऑप्शन डी इज राइट, डीप होल ड्रिलिंग मशीनिंग। For harder alloy steel, the point angle of the drill is kept. Options हैं equal to 118 degree, less than 118 degree,
more than 118 degree, any of these. Option C is right, more than 118 degree for harder steel. The average cutting speed for turning mild steel with a high speed steel tool is options 15 to 19 meter per minute, 25 to 31 meter per minute, 60 to 90 meter per minute, 90 to 120 meter per minute. Option B is right, 25 to 31 meter per minute. The taper on the lathe spindle is options 1 in 10, 1 in 15, 1 in 20, 1 in 30. ऑप्शन सी इज राइट, 1 in 20. 1 से 20 के बीच में जो टेपर का होगा, जो वो साइज बनाया जाएगा. इन ड्रिलिंग सॉफ्टवेयर मटेरियल्स द कटिंग स्पीड इज एज कंपेयर टू हार्डर मटेरियल्स सेम, लो, हाई, नन ऑफ दीज. हाई. इन ड्रिलिंग सॉफ्टवेयर मटेरियल्स द कटिंग स्पीड इज हाई एज कंपेयर टू हार्डर मटेरियल्स. ऑप्शन सी इज राइट. मेरा ये वीडियो एंड होता है. आप लोग इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और फॉलो करिए दीज क्वेश्चंस अपने एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन एंड ऑल्सो फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन. थैंक यू.